सो है गाइस, तो मैं फिर से आप सभी के लिए नया सा इंटरेस्टिंग सा नया वीडियो लेकर आ चुका हूं। तो आज का वीडियो का टॉपिक है, जैसे कि मैं पीसी चलाते वक्त बहुत ही ज़्यादा ही हैंग कर रहा था, अच्छे से भी नहीं चल रहा था। तो यार मैंने इधर पीसी के तरफ देखा ना, तो इतना गंदगी है ना पीसी में, बहुत ही ज़्यादा ही गंदगी है यार। तो मैं उसको अभी इस ब्लॉग में हम क्लीन करने वाले हैं, और इस वीडियो से क्या पता भाई दो चार बंदे लोग भी सीख जाएंगे कैसे पीसी को क्लीन करते हैं। तो देख ही सकते हो, पहले तो मैं आप सभी को कितना गंदा है अंदर यार दिखा देता हूँ। देख ही सकते हो यार, आप इधर देख ही सकते हो यार, बहुत ही ज़्यादा ही गंदगी है यार। आप अंदाज़ा लगा सकते हो यार, ये देखो इधर। और इधर फैन के ऊपर है ना, देख सकते हो भाई कितना धूल बैठा हुआ है भाई साहब, बहुत ही ज़्यादा ही गंदगी है यार। इधर मोबाइल के कैमरे में कैप्चर हो रहे हैं कि नहीं मेरे को नहीं पता, लेकिन यार बहुत ज़्यादा है भाई, बहुत ज़्यादा। देख सकते हो भाई इधर फैन में, देख सकते हो, जैसे कि ये निकाल कर भी दिखा सकता हूँ। बहुत ही ज़्यादा ही गंदगी है, तो आज हम इसको क्लीन करने वाले हैं। तो चलो यार, पहले तो यार मैं आप सभी को मैं बता देता हूँ इसको क्लीन करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए। करने के लिए ऐसा कुछ तो ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, जैसे कि आपको ये क्लीनर चाहिए। अच्छा, जैसे कि ये हो गया ना, ग्लास हो गया, इसको क्लीन करने में हेल्प करेगा। और ऐसे ही मुलायम से एक कपड़ा लेने का मांगता है, और ऐसे ही एक ब्रश हो गया भाई, अच्छा रहेगा ना। फैन में ऐसा धूल होता है ना, वो क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा ही आसानी होता है। तो चलो दोस्तों, हम पहले इसको पीसी को बाहर निकाल दें, और हम आप सभी को क्लीन कर कर दिखाते हैं इसको। तो देख ही सकते हो दोस्तों, अभी हम बाहर निकाल चुके हैं। तो हम पहले तो ये नट को खोलेंगे। अच्छा, तो चलो दोस्तों, अभी हम नट खोलते हैं धीरे धीरे, एकदम आराम से खोलेंगे भाई। इधर से ढक देते हैं। अरे ये ग्लास है ना, ये गिर ना जाए भाई, आराम से खोलना पड़ेगा, आराम से भाई। तो देख ही सकते हो भाई, बहुत ही ज़्यादा ही धूल है भाई। चलो निकालते हैं। अरे यार, बहुत सही। चलो वो निकल गया ग्लास, तो इधर आप रख देते हैं भाई अच्छे से। इधर तो नहीं दिख रहा होगा भाई, बहुत ही ज़्यादा धूल है, लेकिन भाई साहब देख रहे हो कितना ज़्यादा भाई। ये मकड़ी का जाली भी पड़ चुका है भाई, ये देखो मकड़ी का जाली। अरे भाई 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 भाई, ये क्या हो रहा था भाई, मकड़ी का जाली भी पड़ चुके इधर। तो चलो दोस्तों, अब हम इसको भी निकालते हैं, धीरे धीरे निकालेंगे। तो देख सकते हो, ये भी निकल जाता है ना, थोड़ा ये इधर पुश करना पड़ता है। अरे अरे नहीं निकल रहा है भाई, तो कोई बात। अरे भाई, निकल गया भाई, निकल गया भाई, ज़्यादा पुश कर दिया मैंने भाई साहब। चलो कोई ना, सही सलामत है ना। एक हाथ से मैंने मोबाइल पकड़ा हुआ है ना, तो इसीलिए मेरे को थोड़ा मुश्किल हो रहा है। तो चलो कोई ना, देख ही सकते हो भाई, बहुत ही ज़्यादा ही धूल आ चुके इधर, गंदगी भाई साहब बहुत ही ज़्यादा है भाई। चलो दोस्तों, तो हम आप सभी को बताए थे, ये चाहिएगा क्लीनर चाहिएगा, एक ये मुलायम सा कपड़ा, एक ब्रश। अच्छा, तो चलो दोस्तों, अभी हम क्लीन अभी स्टार्टिंग करते। तो देख ही सकते हो यार, कुछ भी देखना तो देख लेना। ये रहा भाई, अच्छा है भाई, अच्छा है, अच्छा है। ये भी इधर साइड में रख देते हैं, इधर रख देते, ये बाद में भी क्लीन करेंगे, पहले ही इतना हम क्लीन कर लेते हैं अच्छे से। बहुत ही आराम से करने का मांगता है भाई, क्योंकि यार ये ब्रूस है ना, बहुत ही आराम से करेंगे भाई, नहीं तो कुछ टूट फूट गया तो बहुत ही ज़्यादा ही मुश्किल कर देगा भाई। इसीलिए तो देखिए तुम कितना आराम से। अरे भाई साहब, गंदगी देख रहे हो भाई, ये देखो भाई, ये देखो कितना गंदगी, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो भाई, ये देखो बहुत ज़्यादा भाई। चलो कोई ना, अभी धीरे धीरे हम क्लीन करेंगे। देख सकते हो भाई, भाई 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 भाई, मकड़ी के जाली देख रहे हो भाई, अंदर मकड़ी का जाली, ये देखो भाई मकड़ी का जाली, क्या चल रहा है भाई ये। चलो कोई ना, हम इधर रख देते हैं।
ये देखो भाई, आपको भी पीसी क्लीनिंग करने के लिए नहीं आता है तो आप भी यार, आसान है भाई, आसान है क्लीन करने के लिए, ऐसा कोई मुश्किल नहीं है। देख सकते हो मैं कितना ईजी से कर रहा हूँ ना। मैं सिक्स मंथ में कितना, 6 मंथ में मैं हर बार क्लीन करते रहता हूँ ना। साल में 2 बार करना चाहिए ना, क्योंकि यार अच्छा रहेगा ना, पीसी लॉन्ग टाइम तक टिकेगा, इसीलिए मैं क्लीन करते रहता हूँ भाई। देख रहे हो भाई, बहुत ही ज़्यादा ही गंदगी है रे। अरे हाँ, इधर भी खोलते हैं ना एक बार, इधर भी खोल कर देखते हैं। ये है ना, ये भी खुल जाता है, इसका पीछे का ये भाग होता है ना। चलो ये भी खोल लेते हैं आराम से। ये भी खुल गया। भाई साहब, ये भी इधर रख देते रे। बहुत सारा सा गंदगी है भाई, बहुत ही सारा। अरे भाई साहब, एक वो थंबनेल लेने के लिए एक तो पिक्चर बनता है ना। अरे हाँ, थंबनेल तो लेना पड़ेगा ना। चलो कोई ना दोस्तों, इतना तो बहुत ही है। देख सकते हो भाई लुक कैसा लगता है इसका, देखो भाई लुक कितना। चलो कोई ना भाई, क्लीन करते हैं अभी। अरे हम मोबाइल इधर। देख सकते हो भाई, ये होता है ना प्रोसेसर का। प्रोसेसर के ये फैन भी निकाल कर हम क्लीन कर सकते हैं भाई, बहुत ही आसानी से। ये देखो भाई, धूल धूल देख रहे हो भाई, बहुत ही ज़्यादा ही धूल है भाई। देख सकते हो यार, अरे कितना धूल आ रहा है यार इसमें। ये तो कुछ ज़्यादा ही धूल पड़ चुका था इसमें, देखो। पूरा हम क्लीन कर कर रख देंगे भाई, टेंशन लेने के नहीं भाई। आपको एक चीज़ दिखानी है यार दोस्तों, आप देख सकते हो यार, इधर प्रोसेसर का होता है ना भाई साहब। देख सकते हो यार, ये अंदर देखो भाई, कितना गंदा हो चुका है यार। ये देखो भाई, ये देखो कितना गंदा हो चुका है भाई, बहुत ही ज़्यादा। ये देखो क्या देखने का मिल रहा है भाई, इतना गंदगी यार भाई साहब। ये देखो भाई, क्या कर सकते हैं भाई, देखो ये देखो। इससे भी यार पीसी को प्रॉब्लम दे सकता है ना वो, हीटिंग के, इसीलिए क्लीन करना चाहिए भाई आप सभी को भी। ये क्या, ये हम पुश करेंगे थोड़ा सा, ये निकल जाएगा भाई ऑटोमेटिक। बहुत सही भाई, निकल गया। ये देख सकते हो भाई, ये देखो भाई। और ये पेस्ट है ना, पूरा इधर का उधर हो चुका है भाई। अंदाज़ा लगा लो भाई, देख सकते हो कितना गंदगी भी है। इधर हम साइड लगा देते हैं ये वाला, तो आपको ये वाला दिख रहा है ना, ये वाला पेस्ट।
ये वाला देखो भाई पेस्ट, ये देखो। अरे कैप्चर नहीं हो रहा भाई। ये देखो भाई पेस्ट कितना गंदा हो चुका है भाई, इसको भी हम क्लीनिंग करेंगे। देखो इसको भी क्लीनिंग करने का मांगते हैं भाई। चलो हम क्लीन करते हैं भाई इसको भी अच्छी तरह से।
तो देख सकते हो दोस्तों, पहले का पीसी और अभी का पीसी बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो चुका है भाई, देख ही सकते हो। पहले का कितना गंदा था, अभी तो जितना हो सके उतना क्लीन किया है भाई आप उनकी तरफ से। ये थोड़ा वो है ना, थोड़ा थोड़ा वो जिधर नहीं मिलता है तो वो बहुत ही ज़्यादा ही मुश्किल हो गया है भाई। ये वायर में तो मैं नहीं करूँगा, क्योंकि यार वायर में मुश्किल हो जाएगा तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी, इसलिए चलो हम इसको फिटिंग कर देते भाई। तो ऑल राइट गाइस, तो ऑल राइट गाइस, हमारा पीसी ऑन भी हो चुका है। क्लीनिंग कर कर समथिंग कितना 1 घंटा जितना लगा, 1 आवर्स तो यार कितना 1 आवर्स तो लग समथिंग यार 2 आवर्स जितना पहुंच गया है। तो देखिए तो दोस्तों, अभी हमारे पीसी भी ऑन हो चुका है, क्लीन होगा। तो आप भी ऐसे ही पीसी क्लीनिंग करना चाहते हो तो आसानी से घर पर करवा सकते हो दोस्तों, कर सकते हो। तो ये मतलब ये ब्लॉगिंग के लिए है भाई, इसे मेरा ब्लॉगिंग चैनल है इसीलिए। तो चलो दोस्तों, अभी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और आपको ये वीडियो कैसे लगा ज़रूर कमेंट में बताना, और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों। तो चलो चलो चलते हैं दोस्तों।